A few words about this environmentalist. Shri Mahesh Chandra Mehta ji was drawn to environmental issues in 1984 when someone called his attention to the corrosive impact of air pollution upon India's architectural masterpiece, the Taj Mahal. He studied how effluents from nearby industries were eating into the soft marble of the shrine and filmed a petition against the polluters in India's Supreme Court. The court responded by banning coal-based industries in the Taj immediate vicinity by closing 230 other factories and requiring 300 more to install pollution control devices. By ordering the creation of a traffic bypass and a tree belt to insulate the unique monument. These victories have required years of single-minded exertion. By working 18 hours a day, Mehta manages with a tiny staff and the fervent support of his wife and daughter. He faces constant harassment and even threats for his life. Shri Mahesh Chandra Mehta ji's marathon effort is making legal history. In 14 landmark judgments, the Indian Supreme Court has put the stamp of its authority upon the assertion. 50-year-old Mehta keeps his organizational affiliations to a minimum and is known as something of a lone crusader. Still, he devotes several weeks each year to lead marches, during which he works with grassroots organizations around the country. The movement for a clean habitat must be a people's movement. Mahesh Chandra Mehta is receiving the Sankal Sanjeevani Puraskar. Hearty congratulations, sir. Okkasari chudandi aa jagatam kuda enta arthavantanga undo. Girichina aakulu, girichina pullalaga unna mantrato gauravaniya kendra mandi velilu baba rakshin garu client rakshin kishan venu baba kishan garu enduku dayasalo andu chestunna ప్రకృతిని ప్రేమిస్తున్న ఈ వ్యక్తికి మీరందరూ కూడా కర్తవత్వ రూపంలో అభినందించాల్సిందిగా కోరుకుంటున్నా. వీరికి వారి సేవకు కృతజ్ఞతగా సుఖీ ఫౌండేషన్ తరఫున 50,000 రూపాయల చెక్ జరుగుతోంది. మెహతా గారికి 6 బయట కనుక సన్మానం చేస్తే నిజంగానే ఆకులు పూలు రాలుతాయి. ప్రకృతి అంటే అంత ప్రేమ వారికి. ఇక రవీంద్ర భారతి కనుక ఇలా అందరూ మైతాడాలి. 50,000 రూపాయల పురస్కారాన్ని గ్రహించిన పర్యావరణ యోధుడు మెహతా గారికి హృదయపూర్వక ధన్యవాదాలు. సంకల్ప సంజీవని పురస్కారంతో మీ అందరి ఆత్మీయ అభినందనల మధ్య పురస్కారం అందుకున్న గౌరవనీయులు మెహతా గారి సందేశం. ఆనరేబుల్ యూనియన్ మినిస్టర్,
the chief guest of this program, Dr. Kiran, dignitaries from the skies, friends, ladies and gentlemen. First of all, I would like to thank Future India Foundation for inviting me to be here today. And conferring me this honor. Today, in the morning, I left for Pattancheru. This is a place which is about 20 kilometers from here, but now it has become the part of Hyderabad because it is a part of Greater Hyderabad now. मैं जब सुबह वहाँ जा रहा था तो मुझे 20 साल पहले की याद आ रही थी कि 20 साल पहले 1999 में मैं वहाँ पे हमारे जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे जस्टिस भगवती उनके साथ में वहाँ पे गया था और उस वक्त इसलिए मैं गया क्योंकि वहाँ पे हमारे मित्र मिस्टर पुरुषोत्तम रेड्डी और डॉक्टर किशन राव और कुछ और लोगों ने मुझे कहा कि आप आइए और वहाँ देखिए कि क्या हालत है तो ये 20 साल पहले की बात है तो उस बीच में मैं दो तीन बार फिर भी गया लेकिन आज मैंने कहा कि मैं यहाँ आया हूँ तो ये संकल्प दिवस बहुत अच्छा दिन है जो कि फ्यूचर इंडिया फाउंडेशन मना रही है और ये मुझे बाद में मालूम हुआ कि ये डॉक्टर किरण का बर्थडे भी है एंड हैप्पी बर्थडे टू यू सो वहाँ आज भी जो 1999 में हालत थी 20 साल पहले वही हालत मैंने आज भी देखी मुझे अच्छा लगा कि आप जो है इस तरह के जो प्रोग्राम है वो आपकी फाउंडेशन करती है और आप संकल्प दिवस मनाते हैं वहां पर भी मैंने आज एक कैंसर से का व्यक्ति जो था वो देखा वहां पर जो है इसी तरह के बच्चे देखे जो बिल्कुल अपाहिज थे उनको कोई सहारा नहीं था उनका और वहां पे बहुत से लोग हंड्रेड्स ऑफ पीपल देखे कहां से वो लोग आ गए और उन्होंने जो सब ने अपनी अपनी जो दास्तान जो थी वो बताई कि हम लोगों को किसी ने कहा कि हमें पानी नहीं मिल रहा मुझे 1999 में सुप्रीम कोर्ट में जाना पड़ा ये कहने के लिए कि वहाँ के जो गांव हैं उन गांव में जो है पानी दिया जाए तो लोगों को मिल नहीं रहा क्योंकि इतना जो है वहाँ पर प्रदूषण हो चुका है जस्टिस भगवती थे मेरे साथ उनकी वाइफ भी थी तो उन्होंने मेरी तरफ देखा उन्होंने कहने के नो नो दीज पीपल दे वांट वाटर प्लीज डू समथिंग फॉर देम बिकॉज ही वाज अ टायर्ड चीफ जस्टिस बट ही सेड यू डू दिस And then I had to file a petition in the Supreme Court of India and to see that the people should get the water, drinking water. And then the medical treatment, because the people who have the blue babies, they are taking for blue babies. And so many things. मुझे ऐसा लगता है कि जहाँ पीएचडी के लिए जहाँ कम से कम 20 लोगों ने तो वहाँ पटेंजरों के ऊपर पीएचडी कर ली है वो विदेश के और देश के जो है उस पार्क से जिन्होंने के उस एरिया के बारे में बताया है और मेरे एक दोस्त आए थे वो अमेरिका से थे उन्होंने कहा दिस इज टॉक्सिक हेल ऑन अर्थ एंड ये सच्ची बात है कि दिस इज ए टॉक्सिक हेल ऑन अर्थ क्योंकि वहां पर मैं आज जो है 5-6 घंटे रहा और वो 5-6 घंटे जो है मैं देख रहा था कि अगर मुझे जो है बर्दाश्त नहीं हो सकता तो ये लोग क्यों यहाँ पे इन लोगों का क्या होगा तो ये आज का जो संकल्प दिवस है मैं इसलिए ये बातें कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे जो इस देश में जो सबसे बड़ा संकट आने वाला है वो है पानी का जल आज आप देखते हैं कि जल के लिए एक से एक स्टेट वहां आपस में जो स्टेट्स है वो भी जल के लिए लड़ रही है पानी के लिए लड़ रही है और फिर हमारा जो है उस तरफ से हिमालय खतरे में है क्योंकि वहां पर जो है
हमारा शरीर जो है वो 70% जो है वो सिर्फ पानी से बना हुआ है। अगर हमारे पास हमें कोई भी व्यक्ति जो पानी के बिना नहीं रह सकता है, और अगर इस देश में पानी भी हमें नहीं मिलेगा तो हम क्या करेंगे। और पानी के लिए आपको मालूम है कि कहीं भी जो है वो पूरे दिल्ली में भी हाहाकार मचती है, और यहाँ पर भी साउथ में भी और ईस्ट में भी और नॉर्थ में भी, हर समय हर जगह ऐसा होता है। तो ये एक बहुत बड़ी चुनौती है हमारे आगे कि एक तरफ जो यहाँ पे क्लाइमेट चेंज बहुत तेजी से क्या वो हमारे ऊपर चुनौती दे रही है, और दूसरी तरफ जो हमारे हालत यहाँ हो चुकी है कि हमारी नदियों जो है उनमें पानी नहीं है। तो ये जो कहने का है हमारे जो ग्राउंड वाटर है उसमें नहीं है, ऊपर का जो पानी जो है वो नहीं है, और फिर प्रदूषण उसके साथ साथ जो है उससे जो है वो लाखों लोग जो है वो आज जो है वो प्रभावित है पूरे देश में। तो मेरा आपसे ये अनुरोध है कि भाई जो आप जो सुचित इंडिया है वो पहला तो काम जो है, मैं आपसे ये प्रार्थना करूंगा डॉक्टर जैन से कि आप जो है ये कुछ जो गाँव है वो आप अगर पटेलचरों के भी आप अडॉप्ट करें तो मुझे बहुत खुशी होगी। मैं जो हूँ आपका संपर्क जो है ये बिल्कुल पास में है, और वहाँ पर लोगों की बहुत मुझे बहुत दुख दुख होता है, क्योंकि दुख जो है इसलिए क्योंकि वहाँ का वो व्यक्ति जो अगर वो पानी पी रहा है तो मैं नहीं पी सकता, दूसरा व्यक्ति नहीं पी सकता, जो ये हमारे उसके बीच का अंतर है। ये एक हम तो बॉटल वाटर पीते हैं लेकिन वो नहीं पी सकते, हम जो 12 रुपये की पानी की बोतल जो नहीं आ सकती उन लोगों के लिए, उन गरीब लोगों के लिए, जानवरों के लिए नहीं आ सकती। तो मेरी ये सबसे बड़ी आपको मुझे खुशी होगी कि आगे से हम दोनों हाथ से हाथ मिला के आगे चले, और इसके लिए लड़ाई में जाओ हम लड़े, क्योंकि जो है आज जो दूसरी बात यह है कि जो शहर में सबसे बड़ी हमें जो ग्रीन हाउसेस जो है उनको जरूरत है, क्योंकि आज देखिए हम हर तरफ कंक्रीट जंगल बनाते जा रहे हैं, हर तरफ जो पूरे के पूरे शहर में है वो कंक्रीट जितने भी जो हमारे जो एग्रीकल्चर फील्ड्स है उनको बदल के उसकी जगह जाओ आप जो कंक्रीट जंगल देखेंगे, पूरे कंक्रीट जो बिल्डिंग्स है वो आ रही है, और फिर उन बिल्डिंग्स में आप बिजली कहाँ से लाएंगे, आप उनको पानी कहाँ से देंगे, उनका सीवर सिस्टम कहाँ से आएगा। ये आज देश में हमारे मैं कुछ साल पहले 4,000 सिटी थी, और उनमें से 4,000 में सिर्फ 12 में सारे के सारे लोगों ने ये कहा, और प्रधानमंत्री भी थे समझे, मैंने कहा कि आपके पूरे देश में सिर्फ 12 ऐसी जगह हैं जिनमें के सीवरेज की कल्पना है। इससे बड़ा दुख क्या है, हम लोग जब टैक्स देते हैं, हमारी कॉर्पोरेशन जो है हम सबको उनको टैक्स देते हैं, लेकिन आज जो है वो उनके पास जो कहते हैं कि हम जो ट्रीटमेंट प्लांट नहीं लगा सकते, हम कचरा जो है कहाँ फेंकते हैं हमें कुछ मालूम नहीं है, हम जो हैजर्डस वेस्ट कहाँ जाता है हमें कुछ मालूम नहीं है, क्योंकि इनके लिए पार्टी नहीं है। ये केस जो है वो सुप्रीम कोर्ट में भी हुआ, और उसमें वो तब जो है वो इन्होंने शुरू किया कि भाई आइडेंटिफिकेशन ऑफ साइट्स। तो हमारे आगे बहुत खतरे हैं, बहुत ही चुनौतियां हैं, एक तो खतरा भी है और चुनौती भी है, और खतरा तो इसलिए क्योंकि आज उस अगर हम हैजर्डस वेस्ट होता है तो हमारे जो हमारे संसार जो हमारी सेहत खराब होती है, हमारे बच्चे जो है वो क्या हम किस तरह के बच्चे हम आगे की फ्यूचर जनरेशन पैदा कर रहे हैं, जो कि अपाहिज होंगे, जो लूले होंगे, लंगड़े होंगे, जो जिनका जो आई क्यू जो बहुत कम होगा, और वही हालत है उनको। मुझे मालूम है अगर इनको देखा जाए तो ये क्या कारण है कि ये क्या इनको ये चीज़ें हैं, क्योंकि इसलिए जहाँ पर आर्थिक के समय प्रदूषण से कर रहा है, से कर रहा है, ये हमारे लिए एक चुनौती नहीं है बल्कि बहुत ही चुनौतियां हैं। तो मैं तो आपसे ये कहूंगा कि हमें पूरे देश में आज जो जरूरत नहीं है ये हॉस्पिटल बनाने की, सबसे बढ़िया आप देखें आज पूरा हिंदुस्तान, जब मैं तो कभी कहता हूँ क्या पूरे हिंदुस्तान को आप हॉस्पिटल बनाना चाहते हो क्या, आज पूरे हिंदुस्तान को हॉस्पिटल नहीं बनाने की वहां पर जरूरत है, आज जरूरत है कि वहां पर पूरे देश को साफ पानी, अगर हम जाओ पीने का जो साफ पानी अगर मिलता है तो उससे 70% बीमारियां जो है वो हम कम कर सकते हैं। एक ही सबसे बड़ी बात यह है कि अगर हमारी भारत सरकार और जो स्टेट्स हैं वो इसके ऊपर कहें कि हमें जाओ एक अच्छा जो साफ पानी है वो लोगों को देना है, वो भी नहीं मिल रहा है। हमारी यहाँ पे बोतलें पड़ी हुई है, हम क्यों ना ऐसा हो कि हम जो नल का पानी जो है जाके ले सकते। तो एक वाटर कंजर्वेशन,
एनर्जी कंजर्वेशन, ग्रीन हाउसेज और उसके साथ साथ जो प्रदूषण कंट्रोल जो है वो करना बहुत ही आवश्यक है। तो अगर हम इस तरह की चीजें हम इस तरह सोचे तो उससे जो है अच्छा होगा। डॉक्टर किरण जो है वो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन कर रही है तो मुझे अच्छा लगता है, क्योंकि मेरी लड़ाई तो इन सब के खिलाफ है। मेरी लड़ाई जो है वो हमेशा जब आपके वहां पढ़ते होंगे दिल्ली में जो है इंडस्ट्रीज के खिलाफ थी, पूरे हिंदुस्तान के इंडस्ट्री के खिलाफ है। और इतना ही नहीं बल्कि सैकड़ों इंडस्ट्रीज जो है वो बंद भी हुई है। वो कभी क्या मेरा जो है मुझे कहते हैं कि जैसे कि मैं उनका दुश्मन हूँ, मैं उनका किसी का दुश्मन नहीं हूँ। मैं तो ये कहता हूँ कि हमारे जो है वो देश में वो उसका भी उतना इंडस्ट्रियलिस्ट का भी उतना ही अधिकार है जितना कि मेरा है। और वो हम सब लोग जो है वो अगर हम हमें जो है वो वायु इंडस्ट्रियलिस्ट को भी चाहिए और पानी पीने के लिए भी इंडस्ट्रीज को चाहिए। हमें भी जो है वो पानी चाहिए, हमें भी जो है वो स्वच्छ वायु जो है वो अच्छी जो है वो शुद्ध वायु जो है वो चाहिए। ये भी अगर राइट जो है वो क्लीन एयर क्लीन वाटर एंड देन ए रीजनेबली गुड फूड टू ईट, अगर ये तीन चीजें हमें मिलती है तो हमें जो देश जो है वो हमारा बहुत ही अच्छा देश सुंदर देश बन सकता है और इस ये देश जो बहुत ही शक्तिशाली हो सकता है। लेकिन अगर इस देश के जो नेचुरल रिसोर्सेज है हम उनको खत्म कर देंगे तो उससे क्या होगा। हम जो है वो कोई भी आप आज देखिए हालत जो भाई की क्या हाल है, आप एक मिनट में जो क्रैश हो जाता है वहां पर। थाईलैंड में आप देखिए वुमेन बस पॉलिसी की क्या हुआ, वहां पर एक मिनट जो वो उनको एशिया का टाइगर माना जाता था वो। तो यहाँ जहाँ कहीं भी आप जो वो इकॉनमी जो है हमारा उसका बेस है वो क्या है, नेचुरल रिसोर्सेज। वो नेचुरल रिसोर्सेज क्या है कि जिसमें जो है वो हमारे जो है वो जो फॉरेस्ट है वो अच्छे रहे, हमारा जल जो है हमें मिले, हमें वायु जो है वो स्वच्छ वायु जो अच्छी वायु जो है शुद्ध वायु जो हम मिले और फिर हम जो है वो एक अच्छा जो खाना जो हमें मिले। और लेकिन आज अगर फर्ज किया हमारे जो देश में जो हालत देखें उससे क्या हालत हो रही है कि हमारे जो जितना भी केमिकल्स है वो सारे के सारे हमारे जो है फूड चेन सारी खत्म हो चुकी है हमारे, और उसके कारण से हमारा नर्वस सिस्टम जो है सारे का सारा कोलैप्स हो चुका है। मैं इसलिए ये कोई मैं भाषण नहीं दे रहा हूँ, मैं कोई नेता नहीं हूँ, लेकिन ये केसेस जो है हर तरह के केस मैंने सुप्रीम कोर्ट में मैं लड़ रहा हूँ और लड़े हैं और उसमें जो है कोर्ट ने जो किसी ना किसी तरह से निर्णय भी दिए हैं। ये कोर्ट में जो हम भाषणबाजी नहीं कर सकते, हमें जो हर चीज जो एक असलियत के ऊपर जो एक रियलिटी के ऊपर जो हमें लड़ना होता है। और खासकर ये एक लड़ाई जो है ये एक अनइक्वल फाइट है। एक तरफ तो बहुत बड़े बड़े पूंजीपति है और दूसरी तरफ जो एक आदमी जिसको के पानी नहीं मिल रहा है, जिसको जिसके जो जानवर है वो मर रहे हैं, जिसके पास जो है खाने को कुछ नहीं है, वो क्या लड़ सकेगा एक बड़े पूंजीपति के साथ, एक इंडस्ट्रियलिस्ट के साथ नहीं लड़ सकेगा। आज जो है जरूरत ये है कि हम सारे के सारे लोग इकट्ठे हों, हमारे में हम जो है पीपल्स मूवमेंट जब तक नहीं बनेगी हम लोग जो है वो कुछ नहीं कर सकते। हमें मूक नहीं बनने रहना चाहिए। हम जो है एक तरफ तो हम कहते हैं कि हम इंटेलेक्चुअल्स हैं और इंटेलेक्चुअल्स की हालत ये है कि वो भी लोग जो है उसी तरह से वो कुछ नहीं कर सकते, वो बात करते हैं। मुझे कितने बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स जितने सारे कहते हैं नहीं मिस्टर मेहता ये कोर्ट ही कर सकेगा, हम कुछ नहीं कर सकते। ये क्या बात है, किसी बड़े बड़े जो लोगों से बात करते हैं वो कहते हैं नहीं ये कोर्ट गए हो सकता है हम नहीं कर सकते। तो आप इसलिए यहाँ पे इस देश को कौन चला रहा है। हमें हमारे बड़ी जरूरत यह है कि हमारे देश में कानून है तो कानून का पालन नहीं हो रहा। तो हम क्या कह रहे हैं इस देश में जो कानून है वो लॉ जो है उसको प्रवेल होना चाहिए, लॉलेसनेस नहीं होनी चाहिए। और आज देश में लॉलेसनेस है, उसी कारण से करप्शन है, इतनी ज्यादा करप्शन हो चुकी है कि आप उसका जो है वो आप अंदाज भी नहीं कर सकते। और फिर उसी के साथ जो हमारा जो सारा जो व्यवहार है वो बदल चुका है। हमारे जिसको आप एनवायरमेंट की बात करते हैं तो एनवायरमेंट में एनवायरमेंट क्राइम इतने ज्यादा बढ़ रहे हैं कि लोगों को उस पर गुस्सा आता है। वो क्या करेंगे, उनको जब पानी भी नहीं मिलता तो वो कल जो है वो यही हालत होगी कि सारे के सारे जिस तरह बेल्ट में जब उनको पानी नहीं मिला तो बहुत दूर तक मंदिर में क्या हो, वारंगल के अंदर तक में क्या हो, कितने गाँव को देखा वो लोगों को नहीं पानी मिल रहा था और वो दुखी थे, बहुत ज्यादा परेशान थे। तो उन्होंने मुझे कहा कि आप कुछ करिए, मैं क्या कर सकता हूँ उसके लिए। लेकिन ये सबसे बड़ी बात यह है कि हम सब लोग इकट्ठे मिले तो तभी हम कर सकते हैं। और जब हम सब इकट्ठे होंगे एक लड़ाई को, ये एक बड़ी चुनौती है हमारे सामने, एक बड़ी लड़ाई है। और अगर हम इस लड़ाई में तभी कामयाब हो सकते हैं कि अगर हम चार चीजें जब करें, एक तो ये है कि हमें जो
रक्षा के लिए हम जो है वो ठीक हो जाए, ये बहुत जरूरी है। दूसरा जो है वो हमारी सेहत के लिए, हमारा जो एनवायरमेंट है उसके साथ साथ हमारा जो हेल्थ है उसके लिए अगर हम कुछ काम कर सके तो बहुत है। और फिर तीसरा हमारा जो नेचुरल रिसोर्सेज है अगर हम उनको प्रोटेक्ट कर सके तो ये इन चीजों के साथ साथ हमें जो सबसे हमारा चरित्र ठीक होना चाहिए। अगर हमारा चरित्र जो है मॉरल डिग्रेडेशन अगर इतनी ज्यादा बढ़ चुकी है कि हम लोग जो उतने करप्ट हो चुके हैं तो उससे जो है वो हम कुछ नहीं। तो चरित्र जो है ये चार चीज